दोस्तों, ये हरामी लड़का इस दुकान से मछली चुरा के अपने ठेले के डिक्की में डालने लगता है और तब ये दुकानदार कहता है, ये लो भाई आपका 3 किलो मछली। फिर ये कहता है, मैंने तो फ्राई किया हुआ मछली मांगा था। फिर ये कहता है, कोई बात नहीं, अभी मैं आपको फ्राई वाला मछली दे देता हूँ, आपको कितना चाहिए। फिर ये कहता है, 2 किलो मछली फ्राई करके दो, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है, उस मछली के बदले मैं आपको 4 किलो जिंदा मछली दूंगा। फिर ये कहता है, आपके पास इतना सारा मछली आया कहाँ से। तो ये कहता है, आपको चाहिए तो बोलो, नहीं तो हम दूसरे दुकान पर जा रहे हैं। तब ये कहता है, अच्छा ठीक है, आप अंदर जाके बैठो, मैं अभी मछली भिजवाता हूँ। फिर ये अपने साथी से कहता है, तू भी आजा, आज तुझे फ्री में मछली खिलाता हूँ। और तब इसका साथी कहता है, वो मछली कहीं मछली वाला देख ना ले। तब ये कहता है, चुपचाप बैठो, यहाँ किसी को नहीं पता चलेगा। और फिर ये लाकर इनको मछली फ्राई दे देता है और फिर ये दोनों बड़े मजे से मछली खाने लगते हैं। तब ये लड़का कहता है, उस्ताद मैंने 1 नंबर टेबल पर मछली दे दिया, लेकिन अब इसने जो किया उसके पहले अश्लील गानों पर नाचने वाली लड़कियों के वीडियो को तो सब लाइक करते हैं, लेकिन आज देखते हैं कौन है वो स्मार्ट बंदा जो अपनी प्यारी माँ के लिए वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर कमेंट में आई लव मॉम लिखता है। फिर ये इसको पकड़ लेता है